पूरा पैक है, ठीक है। आप सभी लोग को यहाँ पे पूरा का पूरा जो मतलब एक पैक है 520 प्लस मीम्स का पूरा पैक है, मीम साउंड इफेक्ट्स का। आप देख रहे हैं टेक्निकल ससुर जी, चलिए शुरू करते हैं। ऑलराइट गाइस, मैं आज आ चुका हूँ फिर से एक नई गेम प्ले की वीडियो लेकर। सॉरी गेम प्ले की वीडियो नहीं गाइज, मतलब एक ऐसी वीडियो गाइज, मुझे पता है कि आप सभी लोग एक यूट्यूबर हो और मुझे पता है कि आप सभी लोग आगे जाके एक अच्छे से बड़े वाले यूट्यूबर बनने वाले हो। तो गाइज इसी को लेकर गाइज मैं आप सभी लोग को कुछ ऐसे साउंड इफेक्ट देने वाला हूँ, जिन साउंड इफेक्ट्स को लेकर ना गाइज अपनी वीडियो में अगर आप प्रयोग करते हो, अगर आप इस अपने वीडियो में अगर आप यहाँ पे यूज़ करते हो तो आप सभी लोग का वीडियो ना गाइज ट्रेंडिंग में जाने से कोई नहीं रोक सकता। तो गाइज़ मैं गाइज़ आप सब लोग को ज़्यादा ना देरी करते हो गाइज़, जितना भी शॉर्ट वीडियो होगा ना उतने में आप सब लोग को एक मीडिया फायर का लिंक दे दूंगा गाइज़ डिस्क्रिप्शन में गाइज़, उसमें जाके ना गाइज़ आप सब लोग आके डाउनलोड कर सकते हो। आप सब लोग 2-3 साउंड सुना देता हूँ जिसमें गाइज़ कॉपीराइट बिना विदाउट कॉपीराइट का सारा है। तो गाइज़ आप सुन लो एक एक करके, और यहाँ पे जाके नीचे जाके मीडिया फायर का लिंक से पूरा गाइज़ पूरा का पूरा पैक है गाइज़, ठीक है। पूरा का पूरा पैक है यहाँ पे, और गाइज़ आप सब लोग 520 प्लस मीम्स का पूरा पैक मीम साउंड इफेक्ट्स का। तो गाइस आप पूरा का पूरा वीडियो देख लो, और गाइस मैं इसके बाद अभी जो गाइस बाय, तो यहाँ पे मैं आप सब लोग को एक एक करके साउंड सुना दूंगा, फिर गाइस लास्ट के मिलते हैं। ओके गाइस, देख सकते हो मैंने 2-4 मतलब साउंड सुनाई जो कि नॉन कॉपीराइट है सारे के सारे। गाइस आपके फैक्ट वीडियोस में काम आएगा। तो गाइस यहाँ पे नीचे डाउनलोड लिंक है, जल्दी जाकर डाउनलोड करो। अगर मुझे टाटा कर जो।